हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जीके फार्मा आर्ट्स। मैं DRX गोविंद। तो आज हम जानेंगे ग्रिलिंगटेस सिरप के बारे में। इसको मैन्युफैक्चर किया है वार्डेक्स फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड ने। इसकी जो 100 ml की सिरप आती है उसकी जो MRP है 126 रुपये होती है। हम जानेंगे इसके कंपोजिशन, यूजेज, पॉसिबल साइड इफेक्ट्स और कहाँ पर ये कंट्राइंडिकेशन होती है। कंपोजिशन में डेक्स्ट्रोमेथार्पेन हाइड्रोक्लोराइड IP 5 mg और क्लोरफेनामिन मैलिएट IP 2.5 mg और गुआफेंसिन IP 50 mg और अमोनियम क्लोराइड 60 mg होता है। कहाँ पर इसे यूज करते हैं? मेनली इसे वेट कप में यूज करते हैं और इसे चेस्ट टाइटनेस है तो वहाँ पर भी इसे यूज करते हैं, और थ्रोट डिसऑर्डर है तो वहाँ पर भी इसे यूज करते हैं, और एलर्जिक रिएक्शन हो जाते हैं, जैसे इचिंग वगैरह हो रही है तो वहाँ पर भी इसे यूज करते हैं। साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकते हैं इसको लेने से? नोजिया हो सकता है और स्टोमच पेन हो सकता है और नर्वसनेस भी हो सकती है। कहाँ पर ये कंट्राइंडिकेशन होती है? रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर है तो वहाँ पर ये कंट्राइंडिकेशन होती है, और यदि कोई करंट में साइकेट्रिक ट्रीटमेंट चल रहा है तो वहाँ पर भी ये कंट्राइंडिकेशन होती है। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करिए यूट्यूब चैनल को हमारे, और इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।